क्रिस्टल स्ट्राइप इसे आप पोकेमॉन कहें या जानवरों का शूटर, क्योंकि ये छोटा सा जीव पानी के अंदर सही में शूट करता है। इसका एक पंजा शरीर के लगभग आधा होता है और यही इसका वेपन है। जैसे ही कोई शिकारी इसके पास आता है, ये अपने पंजे को पिस्टल की तरह लोड करता है और फिर लेकिन ट्विस्ट ये है, ये अपने पंजे से नहीं मारता। ये अपने पंजे को इतना तेज़ बंद करता है कि उधर एक कैविटिकल बबल बन जाता है और ये बबल बुलेट की स्पीड से भी तेज़ निकलता है और जब फटता है तो इसकी आवाज़ 218 डेसिबल्स तक पहुंच जाती है, जो एक असली बंदूक से भी कहीं ज़्यादा है। और इसकी सिर्फ शॉकवेव से ही मछली मर जाती है। और सुनिए, जब ये बबल फटता है पल भर में इतनी एनर्जी प्रोड्यूस हो जाती है कि उधर का टेम्परेचर सूरज के बराबर पहुंच जाता है। मतलब साइज छोटी सी लेकिन पावर पोकेमॉन जैसी, जो गलती से हमारे दुनिया में आ गया हो।